अबे भाई रुक जाना यार गाइस। देखो ये कहाँ धक्का डालने के लिए जा रहे हैं ये साले। तो देखो गाइस यार, ये आज दोपहर की बात है। मैं अपना फैट बाइक को घर से बाहर निकाल लेता हूँ और विदाउट कैमरा मोटो ब्लॉग शूट करने के लिए मैं अपना फैट बाइक को लेके निकल आता हूँ भाई। और आते ही देखता हूँ कि अपने ये दोस्त लोग वगैरह क्रिकेट वगैरह खेलने में बिजी है भाई। और ये बंदा मेरे साथ इंस्टाग्राम में रील वगैरह बनाने में भी बहुत हेल्प करता है भाई। बाय द वे गाइस यार, मैं भी टीम बना के थोड़ा बहुत क्रिकेट खेलने के लिए लग जाता हूँ। और इस बंदे का भाई कीपिंग देखो यार आप लोग। और मेरा ये दोस्त बॉलिंग करते हुए भाई साहब। बाय द वे गाइस यार, आपको मेरा ये शॉट कैसा लगा कमेंट करके बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।